हेलो फ्रेंड्स, आज मैंने बोया BY-M1 माइक परचेज़ किया है। ये माइक स्मार्टफोन्स, DSLR, कैमकॉर्डर्स, ऑडियो रिकॉर्डर्स एंड PC के साथ कनेक्ट होता है। अभी मैं इसको अनबॉक्स करता हूँ। ये इसका मैनुअल है। अगर वीडियो अच्छी लगे फिर चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का निशान प्रेस करें। ये इसकी बैटरी है। ये एडेप्टर है, माइक को स्पीकर के साथ कनेक्ट करने के लिए यूज होता है। ये इसकी बैटरी है। इस वायर की लंबाई 6 मीटर है। माइक को मोबाइल फ़ोन के साथ कनेक्ट करने के लिए बैटरी की ज़रूरत नहीं होती, इसलिए स्मार्टफोन के साथ ऑफ लिखा है। ये एडाप्टर माइक को स्पीकर के साथ कनेक्ट करने के लिए यूज़ होता है। अभी मैं विद माइक बात कर रहा हूँ। मैंने माइक मोबाइल फ़ोन के साथ कनेक्ट किया है। इस माइक का ऑडियो टेस्ट है। इस माइक की साउंड क्वालिटी अच्छी है। इसकी प्राइस 1500 रुपीज़ है।
अभी मैं विदाउट माइक बात कर रहा हूँ। मैंने माइक मोबाइल फ़ोन के साथ कनेक्ट नहीं किया है। ये माइक मोबाइल फ़ोन और कैमरे के साथ कनेक्ट होता है।